बदलते मौसम में बेहतरीन टेस्टी चाय का मसाला बनाने के लिए मैंने ये कुछ मसाले लिए हैं। ये 1 चम्मच लौंग, 1.5 चम्मच काली मिर्च, दालचीनी, आधा जायफल, 1 बड़ी इलायची ली है। इसका फ्लेवर मुझे कम पसंद आता है, इसलिए मैंने इसे 1 ही लिया है। 2 चम्मच हरी वाली सौंफ ली है, 1 बड़ा चम्मच हरी इलायची। मैंने कुछ टुकड़े सूखे हुए अदरक के लिए हैं, इसे सौंठ बोलते हैं। इसे मैंने दरदरा कूट लिया है ये मैंने कुछ तुलसी की पत्तियां ली हैं। अब हम इन्हें पैन में डालकर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। इस इलायची को कूटकर इसके दाने हम निकाल लेंगे और अदरक हटा लेते हैं। और इसमें ये कुटा हुआ अदरक डाल देंगे, तुलसी की पत्ती भी डाल देंगे। ये मैंने काली इलायची को कूटकर इसके दाने निकाल लिए हैं। मसालों को हम लो फ्लेम पर 3 मिनट तक रोस्ट करेंगे। मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इन मसालों को मैंने 3 मिनट रोस्ट कर लिया है। अब हम इन्हें थोड़ा सा ठंडा करके मिक्सी के जार में डालकर महीन पाउडर बना लेंगे। ये हमारा बेहतरीन टेस्टी चाय का मसाला तैयार है। ये मसाला इम्यूनिटी बूस्टर भी है। इसकी चाय बनाने से थकान, सिर दर्द, सर्दी जुकाम सब दूर हो जाती हैं एक प्याला चाय पीने से। इसे हम एयर टाइट कंटेनर में कर लेते हैं। मसाले का वीडियो पसंद आए लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय एंड टेक केयर।